सर्दियों की धुंध और स्मोग नज़ला, ज़ुकाम, खांसी की बड़ी वजह बन जाती है। धुंध में मौजूद ज़रात नाक, गले और फेफड़ों को नुकसान करते हैं। बचाव के लिए जरूरी है कि रात के वक्त धुंध में बाहर जाने से गुरेज किया जाए और सुबह सुबह के वक्त भी। अगर जाना बहुत ही जरूरी हो तो मास्क वगैरह का इस्तेमाल करें। ठंडी चीजें, कोल्ड ड्रिंक्स और आइसक्रीम वगैरह इस ठंडे मौसम में बिल्कुल भी ना खाएं। नीम गर्म पानी पिएं और अपना जो है वो कमरा गर्म रखें, साफ सुथरा रखें। और जो अगर आप नहाते हैं तो फौरन कपड़े चेंज करें और गर्म कपड़े पहन लें। अगर खांसी के साथ बुखार है, सांस की तकलीफ है और सीने में खरखराहट की आवाज आ रही है तो फौरन डॉक्टर से रुजू करें ताकि आप निमोनिया से बच सकें और इस तरह से जो है सर्दी से जो चेस्ट इन्फेक्शन होता है उससे भी बच सकें।